हेलो फ्रेंड्स, डिवाइन केयर में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे यॉर्निंग के बारे में, जिसको कि हम कहते हैं उबासी आना या जम्हाई आना। बहुत एक कॉमन सा प्रोसेस है। हम लोग दिन में सभी लोग कई बार जम्हाइयाँ लेते हैं, लेकिन जब ये इतनी ज़्यादा आने लगे उबासियाँ कि हम हर समय उबासी ही लेते रहें, तो समहाउ हमारी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ उससे अफेक्ट होनी शुरू हो जाती है। जब हम कंटिन्यूस उबासियाँ ले रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं ये मैसेज जाता है कि हम बोर हो रहे हैं या हम थक गए हैं। एंड हर समय बोर होना या थके थके रहना हमारी पर्सनैलिटी को कहीं ना कहीं डाउन करता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको इसके बारे में बताऊंगी कि क्या है ये प्रोसेस, एंड एक बहुत सिंपल सा ट्रीटमेंट बताऊंगी। सिंगल पॉइंट ट्रीटमेंट है एक्यूप्रेशर की हेल्प से। उबासी लेने का जो प्रोसेस है वो एक इनवॉलंटरी प्रोसेस है, मतलब कि अनैच्छिक। हम जानबूझ के उबासियाँ नहीं लेते, वो अचानक से हमें आ जाती है उबासी। तो एक बहुत कॉमन सा जो हम जिस चीज़ को मानते आए हैं कि हमें उबासी कब आती है, जब हमारी बॉडी में ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है तो हमें उबासी आती है। या हम कहीं कोई काम बहुत देर तक प्रोलॉन्ग बैठ के कर रहे हैं और एक थकान या एक बोरियत सी हमें होने लगती है, तभी भी हमें उबासी आनी शुरू हो जाती है। एक और स्टडी में ये कहा गया है कि जो हमारा दिमाग है, हमारा जो ब्रेन है, वो अपनी वॉल्स को ठंडा रखने के लिए एंड ऑक्सीजन की सप्लाई को बढ़ाने के लिए ब्रेन में एक संकेत देता है उबासी लेने के लिए। जब हम उबासी लेते हैं तो क्या एक प्रोसेस होता है कि हम बड़ा सा मुंह खोलते हैं एंड हवा को अपने अंदर लेते हैं, एयर को बहुत तेज़ी से सक करते हैं अंदर, एंड वो जो हवा है वो हमारे लंग्स में भर जाती है और हमारे स्टमक की मसल्स टाइट हो जाती हैं एंड डायफ्राम नीचे की तरफ प्रेस हो जाता है। और ये जो ऑक्सीजन हमारे लंग्स में गई खूब अच्छी मात्रा में, ये क्या करती है, ब्लड के साथ मिलके पूरी बॉडी में पंप हो जाती है एंड बॉडी में जो कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बढ़ रहा था उसको वापस लाके प्योर करती है। तो जब हमारी बॉडी में ऑक्सीजन का लेवल कम होता है, तब ये प्रोसेस होता है जम्हाई लेने का या उबासी लेने का। अब हम डिस्कस करेंगे सिंगल पॉइंट ट्रीटमेंट, जो कि हम एक्यूप्रेशर की मदद से लगाएंगे। हम ये ट्रीटमेंट लगाएंगे बियोल मैग्नेट की हेल्प से। क्या होती हैं बियोल मैग्नेट्स? छोटी छोटी सी राउंड शेप में होती हैं, एक तरफ से वाइट एंड एक तरफ से येलो होती हैं, राइट। तो यहाँ हम खुद ही कह रहे हैं कि ऑक्सीजन का लेवल डाउन जा रहा है हमारी बॉडी में, तो यहाँ हमें एनर्जी को बढ़ाना होगा। मतलब कि येलो वाला पार्ट हमें स्किन पे टच कराना होगा। स्किन पे हम कैसे टच करा सकते हैं कि हम ये जो सर्जिकल टेप होता है इस पे इस तरह से लगाएं मैग्नेट को कि जो ये येलो वाला पार्ट है ये हमारी स्किन पे टच करे, राइट। अब मैं आपको बताऊंगी उस पॉइंट का नाम और लोकेशन जिस पे कि हमें ट्रीटमेंट लगाना है। ये पॉइंट हमें मिलेगा पाम की साइड, जिसको कि हम एक्यूप्रेशर की लैंग्वेज में कहते हैं यिन साइड। पॉइंट है इंडेक्स फिंगर पे टुवार्ड्स थंब, राइट। तो जो इसका ऊपर वाला जॉइंट है इस पे हमें मिलेगा, ये है पॉइंट की लोकेशन। पॉइंट का नाम है LU9, लंग 9, लंग मेरिडियन का पॉइंट है ये। राइट हैंड में ये है इसकी लोकेशन। ये पॉइंट दोनों ही हाथों में है। हमें क्या करना होगा, इस प्रोब की मदद से इस जो हमारा ये पॉइंट है LU9 उसको सॉफ्ट एंड डीप प्रेशर देंगे 4 से 5 बार, लेफ्ट हैंड में भी एंड राइट हैंड में भी, इस तरह से। एंड वहाँ पर ये जो मैग्नेट मैंने आपको कहा था कि येलो वाला पार्ट स्किन पे टच करेगा, इस तरह से इसको स्किन पे टच कराते हुए लगा देंगे। अब यहाँ दो चीज़ें हमें समझनी हैं कि हमें ब्लैक कलर नहीं लगाना है। ब्लैक कलर मैंने आपको समझाने के लिए लगाया था, और ये जो ट्रीटमेंट है ये हम ओवरनाइट लगा रहने देंगे। मतलब हम लगा के सो जाएंगे इसको खाना खाने के आधा या पौना घंटे बाद, अराउंड 45 मिनट्स के बाद, एंड सुबह इसको हटा देंगे। 8 से 10 घंटा हम इसको लगा सकते हैं एंड लॉन्ग टर्म लगाएंगे, मतलब कि कम से कम 1-1.5 महीना इसको लगाते रहेंगे जब तक कि हमें एक अच्छा रिलीफ रिलैक्सेशन ना मिल जाए जो हमारी प्रॉब्लम है।
तो ये पॉइंट हमें दोनों हाथों में लगाना होगा। ये पॉइंट हमें दोनों हाथों में इस तरह से लगाना होगा। अगर आपके पास ये मैग्नेट्स हैं, ब्योल मैग्नेट, तो बहुत अच्छी बात है, आप उन्हें यूज़ करिए। अगर नहीं है और आप उन्हें ख़रीदना चाहते हैं तो मैंने एक बेसिक एक्यूप्रेशर किट बनाया है जिसमें कि उन सभी चीज़ों को अवेलेबल करा दिया है जिनकी कि हमें ज़रूरत पड़ती है ट्रीटमेंट के दौरान। मैं नीचे यहाँ एक लिंक दे रही हूँ जो कि उस वीडियो का लिंक है जिसमें मैंने उन सभी चीज़ों का सिग्निफिकेंस बताया है जो कि हमने उस किट में रखी हैं। अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, आप इसको वहाँ जाकर ऑर्डर भी कर सकते हैं। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो अपने जानकार लोगों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।